सर आपका नाम? मोहम्मद जहीर। अच्छा, कहाँ से बिलोंग करते हैं? सुभाष बीकानेर से। बीकानेर से। आपको क्या तकलीफ थी पहले? मेरे को पाइल्स की तकलीफ थी और मेरे काफी टाइम से तकलीफ थी और फ्रेश होने के बाद में ब्लड आता था। तो फिर मैंने पीबीएम हॉस्पिटल के अंदर दिखाया, वहाँ ट्रीटमेंट लिया। उससे मतलब कुछ आराम आया, लेकिन पूरी जड़ से खत्म नहीं हुई। फिर कुछ दिन बाद में फिर वही तकलीफ रहना, वही शुरुआत थी। फिर मेरे दोस्त ने मेरे को बताई और ये एलिमेंट्स की दवा दी थी। अच्छा, क्या क्या लिया था आपने? इम्यूनो3 प्लस और लिवोगेन। इसको कितने दिन लिया आपने? मैंने कंटिन्यू लिया और शुरू किया और अभी तक चल रही थी। और 7 दिन के अंदर ही इतना रिलीफ हुआ मेरा बैठने में और सारी एकदम आसानी हो गई। अच्छा, 7 दिन में आपको बहुत अच्छा लग रहा है ना? हाँ, बिल्कुल रिलीफ हो गया 7 दिन। क्या बात है, बहुत बढ़िया। ये आपको किसने दिया था? मेरा दोस्त ही है, साहिल है और डॉक्टर साहब है। ओके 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 ओके। और आप बता रहे थे वाइफ को भी कुछ प्रॉब्लम थी? हाँ, उनके क्या टीवी हो गई थी। टीवी से एक फेफड़ा सिकुड़ गया था, तो सांस की प्रॉब्लम थी। तो उसके लिए भी मैंने पूछा तो ये दी थी दवा, एक आयुष वॉश आप देख रहे हैं। आयुष वॉश और ये लिवोगेन कफ नील दी थी। और अभी एक पूरी एक मतलब कोर्स पूरा हुआ है और उसमें समझ लो कि आप 90% रिलीफ मिली है उसकी। अच्छा अच्छा, काफी अच्छा लग रहा है आपको, है ना? सांस में तकलीफ थी वो ठीक है? हाँ, काफी रहा। और कंटिन्यू चल रही है अभी भी और दूसरा अभी शुरू हुआ है। ओके, बहुत। आप किसी को और भी बताना चाहोगे इसके बारे में? मैं तो यही बताना चाहूंगा भाई, जिसको शुरू में है तो वो शुरू में ही इलाज कर ले तो बेहतर है। क्योंकि कि आखिर वो एक छोटी सी मर्ज भी अगर उसका ध्यान ना रखें तो वो बड़ी हो जाती है। तो उसको वक्त रहते संभालने तो अच्छा होगा। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। थैंक यू।